सभापति महोदय, मेरे क्षेत्र में आलियां डैम भी है। इसका निर्माण 1961-1962 में हुआ था। इसका कमांड एरिया जो है वो 7,800 हेक्टेयर्स का है। यहाँ से नहर के माध्यम से सिंचाई की जाती है और ये नहर लगभग 41 विलेजेस से होते हुए ब्रिजनगर तक जाती है। अब ये नहर जगह जगह से टूटी हुई है और बहुत जर्जर हालत में है, जिसकी वजह से नहर से जो प्रवाहित पानी होता है जाता है वो व्यर्थ बह जाता है और जो टेल एंड के जो गांव हैं उनको नियमित तरीके से पानी नहीं पहुंच पाता है। सभापति महोदय, आपके माध्यम से मैं निवेदन करना चाहती हूं कि जो आलियां डैम के जर्जर नहर हैं इनकी मरम्मत की जाए और इसकी राशि स्वीकृत की जाए ताकि टेल क्षेत्र के किसानों को राहत मिल सके।